وعلى آل صحبه الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويأخذون سبيل ربنا. صدق الله مولانا العظيم. بڑی محبت کے ساتھ بارگاہ خیر اللہ نام میں سورہ پاک کا نذرانہ پیش کیجیے. اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بارگاہ سرورِ کائنات میں حدیعہ درود و سلام کے بعد یہ دعا ہے کہ پروردگار عالم ہمیں قرآن مجید پڑھنے کی، سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہودیوں کا ذکر ہو رہا تھا، اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں پے در پے کرتے رہے، اب ان کی اس نافرمانی کا ذکر ہے. پہلے نافرمانیوں کی کیفیت احکامات نہ ماننے کے سبب سے تھی، اب جو احکامات نافذ کیے گئے ہیں ان میں تبدیلیاں کرنے والی جو کیفیت ان کے اندر موجود تھی اس کا ذکر کیا. فخالف من بعدہم خلف وارث الکتاب، پھر ان کی جگہ ان کے بعد آنے والے جو کتاب کے وارث ہوئے، یا خصونا آرادا حاض الادنا، وہ پیسے لیتے جو دنیا کا حقیر مال ہے اور اس کتاب کے احکامات کو بدل ڈالتے. وَيَقُولُونَ سَيُغْفَرُ لَنَا، اور ساتھ یہ بھی کہتے کہ ہماری بخشش ہو جائے گی. آیت کی ابتدا میں بعد میں آنے والوں کا تذکرہ ہے، ان سے مراد تورات کے علماء ہیں جن کے پاس تورات کا علم تھا. وراثت کتاب سے کیا مراد ہے؟ ویسے تو وراثت جو تقسیم ہوتی ہے وہ مال کی ہے. انسان جب فوت ہو جائے تو اس کا جو مال بچا ہے وہ اہل خانہ میں تقسیم کیا جاتا ہے، اس مال کو ترکہ یا وراثت کا مال کہتے ہیں. یہاں پر کتاب کے وارث بنایا ہے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مفہوم بالکل وہی ہے جو حدیث طیبہ میں رسالت باب صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہ فرمایا کہ میرے علم کے وارث علماء ہیں. تو علم کی بھی وراثت چلتی ہے اسی طرح. اسی وجہ سے حکم بھی یہ ہے کہ علم کو بھی تم لوگوں تک پہنچاؤ تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کے نبی کی وراثت کو لوگوں تک پہنچے. یہاں جو تورات کے وارث ہوئے، ان وارثین کتاب میں ایک نافرمانی موجود تھی، رشوت لیتے، رشوت خود بذات خود گناہ کبیرہ ہے، بلکہ یہ بعض اوقات اس کیفیت تک چلا جاتا ہے کہ یہ کفر بھی بن جاتا ہے. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الراشی والمتشی کلاہما فی النار، رشوت لینے والا اور رشوت دینے والا، یہ دونوں کیا ہیں؟ یا فنون آرد ہاض الادنی، دنیا کا مال لیتے، رقم لیتے یا تحفے تحائف چیزیں لیتے اور ان کی مرضی کے مطابق تورات کے احکامات کی تفسیر کر کے ان کے لیے آسانی پیدا کر دیتے، اللہ تعالیٰ کے احکامات بدل ڈالتے. کیونکہ یہودی ہیں تو ان کا یہ دعویٰ یہ بھی ہے
जन्नत में सिर्फ यहूदी जाएंगे, कोई और नहीं जाएगा। इनका दूसरा दावा यह है कि नहनु अबनाउल्लाह, हम अल्लाह ताला की बेटी हैं। इनका तीसरा दावा यह है कि हम अल्लाह ताला के महबूब हैं, इसलिए बख्शिश हमारे ही लिए है। अगर हमें सजा हुई तो सिर्फ 40 दिन तक होगी, और वो भी 40 दिन वो जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर गए थे तो हम पीछे नाफरमानी कर बैठे, सिर्फ इतनी सजा है अय्यामुल मादूदात, गिने चुने चंद दिन होंगे और फिर उसके बाद हम जन्नत में चले जाएंगे। वह यकूलूना सही फरुलाना, एक है गुनाह करना, गुनाह करने के बाद गुनाह पे नादिम होना, ये नदामत शर्मिंदगी, ये तौबा की पहली सीढ़ी है, ये दरवाजा तौबा का खोलती है। और साहिब इलम लोगों ने तो ये भी कहा कि ये जो खुद शर्मिंदगी किसी गुनाह पर होना है यही तौबा है, और अल्लाह ताला जिसको ये तौफीक अता फरमाता है उसके गुनाह को बख्श देता है। इंसान के अंदर गुनाह पर जो नदामत है उस नदामत के सबब से ही तौबा की तरफ मायल होता है, लेकिन अगर कोई गुनाह को गुनाह समझता ही नहीं है। यहाँ जिक्र उस चीज का है कि तौरात के आपका मात को बदल भी रहे हैं, लेकिन उस गुनाह को वो गुनाह समझते ही नहीं है कि अल्लाह ताला के कलाम को ही बदल डाला। अल्लाह ताला की जो आयात है उनकी सारी की सारी जितनी तफसीलें हैं गलत कर डाली। फरमाया कि ना खलफ है वही या तीन आरा तुम मिसलुहू या खुजू हो, जिस तरह का माल इन्हें दिया जाता है अगर ये माल उनको दिया जाए तो ये उसको कबूल कर लेंगे। यहाँ एक और भी मसला है, ये है एक है कुरान पाक पढ़ाने पर मुआवजा। नमाज तरावी में हाफिज साहब कुरान पाक पढ़ाते हैं तो उनकी खिदमत करते हैं, साहिबाने आहले इलम जो है वो कुरान पाक पढ़ाते हैं, उनको तनख्वाहें देते हैं, क्या वो तो नहीं इसमें आ जाते? तो यहाँ मुफस्सिरीन किराम ने इसको दो हिस्सों में लिया है। यहां से वो मुराद है जो पैसे लेकर आयात के अहकामात को बदलते हैं, वगरना इन जिम्मेदारियों पर कुरान पाक का इजाना नहीं है। कोई कहे ना कि मैंने एक हर्फ कुरान पाक का पढ़ाया है, आपकी सारी मालो दौलत भी उसका इजाना नहीं हो सकती, क्योंकि ये अल्लाह ताला के कलाम का एक हर्फ है। आप सारे मिल गए और अपने सारे के सारे माल उसको दे दे जिसने आपको कुरान पाक पढ़ाया है, तो ये कुरान पाक के अल्फाज का इफ़ाना नहीं है और ना इसका कोई इफ़ाना ले सकता है और लेना भी नहीं चाहिए। ये जो तनख्वाहें मुकर्रर की जाती है ये तो हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से हमें ये बात मिली है, जब खिलाफत में मुतवक्किल हुए तो अपने कंधे के ऊपर बोरी रखी और जा रहे हैं उस माल को बेचने के लिए, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला को मिले, उन्होंने कहा कि अबू बकर कहाँ जा रहे हैं? उन्होंने कहा मैं ये माल बेचने जा रहा हूँ। तो खिलाफत के मामला कौन संभालेगा? उन्होंने कहा कि मेरे बच्चों का पेट कौन पालेगा, मैं काम काज नहीं करूंगा, वो भूखे मर जाएंगे। उस वक्त फिर बैतुल माल से उनकी तनख्वाह लगी। तो ये जो वक्त दिया जाता है ये उसकी तनख्वाह है। जो इलम है, इलम का इबाना है ही नहीं कायनात के अंदर, आलिम व नूर, ये नूर है और इसका इबाना अल्लाह ताला की जात का फरमाएगी और वो जन्नत है। इस इलम के बदले में जो चीज मिलती है, अब यहाँ पे ये सारी बात मैंने इसलिए की कि कुरान पाक ने ये कहा कि ये जो माल था रकम की सूरत में या किसी और सूरत में तौरात की इब्न ले रहे थे, इसको कहा कि हाजल अदना, ये अदना माल है, ये थोड़ा इकाना दिया उन्होंने। असल में तो इसके मुआवजा में कुरान और कुरान की तालीम में अल्लाह ताला के अहकामात की तालीम में इसका बदला जो है वो तो जन्नत है, जन्नत से कम है ही नहीं। तो उन्होंने दुनिया का माल लेकर अपनी जन्नत का सौदा कर दिया, उन्होंने दुनिया के मालो मता को लेकर दुनिया का सौदा कर दिया। मैं पिछले दिनों फतावा रिजविया में आला हजरत अलैहि रहमा का एक कौल पढ़ा, ये हमारे मनसब के साथ जो मुंसलिक लोग हैं ये उनके लिए खास तौर पर, अगर किसी जगह पे वो जाते हैं और उनके जहन में ये आ जाए कि मैं वहां जाऊंगा
और वहां से मुझे कुछ रकम मिलेगी, कुछ ना कुछ तो देंगे, ये जहन में आ गया। खत्म पढ़ रहे थे, खत्म पढ़ते पढ़ते जहन में आ गया, कोई तो पैसे रखेगा, किसी महफिल पे चले गए, जहन में आ गया कि कुछ ना कुछ तो देंगे आने जाने का। अल्लाह हजरत रामा ने फरमाया, वो जो पैसे उसके पास आएंगे वो हराम है उस पर। अल्लाह, कितनी खुलूसो लिल्लाहियत की जरूरत है इस मनसब के लिए, कुरान पाक की तालीम के लिए, और हर एक चीज के लिए ऐसे ही है। ये सिर्फ एक शोबे के लिए नहीं है, हर एक शोबे के लिए। ताल्लुकात की बुनियाद रकम का लालच ना हो, खैर खाई के जज्बात किसी के साथ उसमें लालच से पाक हो। इसका मतलब ये है कि जितना दीने मतीन सेंसिटिव है, उतना ही इसको डिलीवर करने वालों की जिम्मेदारी बड़ी सेंसिटिव है, हसास है। पहले लोगों के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नाखलफ का लफ्ज़ इरशाद फरमाया कि ये जो बाद में आने वाले हैं ये नाखलफ है। नाखलफ से क्या मुराद है? नालायक है, कि जिन्होंने तौरात के अहकामात को पैसों के विरुद्ध बदल डाला। और फिर साथ ये कहते हैं, वयकूलूना सयुग्फरुना, कि हम बख्शे भी जाएंगे। अलम युखज़ अलैहिम मीसाकुल किताब अल्ला यकूलू अलल्लाहि इल्ला अल्हक वदरसू मा फीह, क्या इनसे पुख्ता अहद नहीं लिया गया था इस बात का कि किताब पर पुख्ता वादा दो कि तुम अल्लाह ताला के बारे में कोई ऐसी बात नहीं कहोगे जो झूठ पे मबनी है, जो बात करोगे सच्ची होगी, व दारासु माफी है, और जो इसके अंदर अहकामात है उनको तुम पढ़ाओगे। वद्दारुल आखिरतु खैरुन लिल्लज़ीना यत्तकून, फाइनल जुमला इरशाद फरमा दिया कि आखिरत का जो घर है वो उसी के लिए है जिसके पास तकवा की दौलत है। बगैर तकवा के आखिरत की जो नेमतें हैं वो मुयस्सर नहीं आएंगी। भलाई का जो घर है, जहां बेहतरी बेहतरी है, उनके लिए है जो अल्लाह ताला से डरते हैं। जब इंसान अल्लाह से डरता होगा फिर उसके कलाम में तब्दीली नहीं करेगा, उसमें तारीफ नहीं करेगा, जो मसला बनता है वो बता देगा। फिर ऐसा नहीं होगा, गामा माजा पूछे तो उसको और चौधरी साहब पूछे तो वहां पर नरमी पैदा कर दी जाए, ऐसा नहीं है। एक ही मसला है, आम के लिए भी एक है, खास के लिए भी एक है, गरीब के लिए भी एक है, अमीर के लिए भी एक है। गरीब तलाक दे तो तलाक है, अमीर तलाक दे तो उसमें गुंजाइश है, ऐसे नहीं होता। तकवा करने वाले, तकवा रखने वाले, अल्लाह से डरने वाले ऐसा नहीं करते। वद्दारुल आखिरतु खैरुन लिल्लज़ीना यत्तकून, और आखिरी जगह अच्छी है उनके वास्ते, उनके लिए जो अल्लाह से डरते हैं। अफला ताकिलून, क्या तुम अकल नहीं रखते? ये समझाने का अंदाज है, समझ आ रही है इस बात की कि तकवा रखने वाले लोग आखिरत में खैर पाएंगे। समझ आ रही है इस बात की कि जो अल्लाह से डरते हैं उनके लिए अल्लाह ताला के यहाँ महलात है, इनामात है। समझ आ रही है, ये कुरान ऐसे बातें करता है इंसान के साथ, वो समझ रहे हो, ऐसे करके बातें करता है, ये इंसान को पकड़ के झंझोड़ता है। क्या तकवा है तुम्हारे पास? क्या तुम्हारे पास खुदा का खौफ है? क्या तुम अल्लाह ताला से डरते हो? अगर हाँ में जवाब है तो फिर ये पहले वाली बात, वद्दारुल आखिरा, तुम्हारे लिए आखिरत की सारी भलाइयों वाले जो महल्लात हैं यानी जन्नत है, वो फिर तेरी है। तो अगर ये जवाब नहीं है जो झंझोड़ कर कुरान पाक पूछ रहा है, तो फिर तौबा के साथ इसको इख्तियार करना होगा। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है, परवरदिगार आलम हमें तक्वा की नेमत अता फरमाए। आमीन। वाकिदावा ना